Good morning, students. My name is Harpreet Kaur. Welcome to you all in my SST class. Hope you all are fine at home. First of all, we will take a pledge together. I, Harpreet Kaur, commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behaviors, to always wear a mask, face cover, especially when in public places, to maintain a minimum distance of 6 feet from others, to wash my hands frequently and thoroughly with soap and water. Together, we will win this fight against COVID-19. Let's start with the lesson. Open your booklet of Cambridge Connection Social Studies of 4th Standard, Chapter Number 5, Movements of the Earth, Page Number 27. We will start from the seasons. Our remaining lesson, what are the seasons? Seasons are caused due to revolution of the earth and tilt of its axis. Seasons कैसे होते हैं? जब earth revolution करती है और इसके जो axis होते हैं tilt होती है अपने axis पे, मतलब घूम जाती है बिल्कुल. Revolution कब करती है? When earth complete its one round, means 365 days around the sun, right? Summer, winter, spring and autumn are the four distinct seasons we experience on earth. Summer ek ho gaya garmi, winter sardi, spring and autumn patchad aur bahar, wo kya hai? Char different seasons hai jo ki hum experience karte hain dharti pe. Let us look at how seasons are caused. और हम देखते हैं कि seasons change कैसे होते हैं. An imaginary line runs through the center of the earth called as equator. Okay, earth के जो center में एक imaginary line घूमती है उसे हम बोलते हैं equator. In the given diagram, the red line passes through the center, represents the equator. You can see here. These are the pictures of earth. जो red color की line गुजर रही है यहाँ से, ये क्या है? Equator. It divides the earth into two parts, northern hemisphere and southern hemisphere. और ये क्या है? ये जो line मैंने आपको अभी दिखाई थी earth के बीच में से निकलती है red color की, जिसे हम equator बोलते हैं, वो हमारी earth को two parts में divide करती है. एक हम बोलते हैं southern hemisphere और एक होता है northern hemisphere. When the northern hemisphere leans towards the sun, the southern hemisphere leans away from the sun. Okay, जब northern hemisphere lens है sun के बिल्कुल सामने आ जाता है, तो जो southern होगा वो कहाँ पे होगा? बिल्कुल opposite, sun से opposite हो जाएगा. उसकी जो sun की रोशनी है, light है, वो southern पे नहीं पड़ेगी ज़्यादा. The northern hemisphere receives more sun rays and experiences summer season. और जब northern hemisphere के ऊपर sun rays डलती हैं, वो भी बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो हम क्या season experience करते हैं? Summer. जैसे कि अब जो season चल रहा है, जो summer season है, और अब क्या हो रहा है? जो northern hemisphere है, वो बिल्कुल sun के सामने है, right? Meanwhile, southern hemisphere receives less sun rays and experience winter season. Of course, सी बात है, अगर northern hemisphere sun के सामने है तो गर्मी हो रही है, और southern जो है वो sun से opposite है और वो कम sun rays को receive कर रहा है, तो वहाँ पर winter होगी. जैसे कि for example, India में आज के time बहुत ज़्यादा गर्मी है और Australia में सर्दी पड़ रही है. जब इंडिया में सर्दी होगी तो ऑस्ट्रेलिया में गर्मी होगी. रीज़न क्या है? कि जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है वो इंडिया है, और वो किसके सामने है? सन के सामने. और ऑस्ट्रेलिया का
कौन सा हेमिस्फेयर है? अपन ऑस्ट्रेलिया के सामने साउदर्न हेमिस्फेयर है और वहाँ पे सर्दी पड़ रही है। द लॉन्गेस्ट डे इन द नॉर्दर्न हेमिस्फेयर इज 21 जून। दिस डे मार्क्स द समर सोलस्टिक। और जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फेयर का सबसे बड़ा दिन होता है वो 21 जून होता है। और ये किस चीज़ को मार्क करता है कि अब सबसे ज़्यादा गर्मी आज के दिन पड़ रही है, क्योंकि उस दिन नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है जो 21 जून को डायरेक्टली सन के सामने आ जाता है। सन सबसे बड़ा और सबसे गर्म डे होता है 21 जून। सिमिलरली व्हेन द नॉर्दर्न हेमिस्फेयर लेंस अवे फ्रॉम द सन द साउदर्न हेमिस्फेयर लेंस टुवर्ड्स इट। तो सेम ही उसके ऑपोजिट होगा, जब नॉर्दर्न हेमिस्फेयर लेंस है सन रे से दूर जाएगा और साउदर्न उसके सामने आएगा तो उसके साथ भी सेम होगा। दस द नॉर्दर्न हेमिस्फेयर रिसीव्स लेस सन रेज एंड एक्सपीरियंस विंटर सीजन। जैसे कि मैंने बताया कि हम नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, हमारे पास क्या है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, और जो हमारी अर्थ का सेकंड पार्ट है वो ऑस्ट्रेलिया की तरफ है, वो साउदर्न हेमिस्फेयर है। अब हमारे नॉर्थन जो हेमिस्फेयर है वो बिल्कुल सूरज के सामने है, तो यहाँ पे गर्मी आ रही है। जब वे सूरज से ऑपोजिट होगा तो हमारे यहाँ पे क्या होगी? सर्दी होगी। मीन वाइल द सॉदर्न हेमिस्फेयर एक्सपीरियंस समर सीजन। द शॉर्टेस्ट डे इन नॉर्दर्न हेमिस्फेयर इज 22 दिसंबर। ओके, हमारे नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में सबसे छोटा दिन होता है 22 दिसंबर। 22 दिसंबर उस दिन ठंड भी ज़्यादा होती है और दिन भी काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है। दिस डे मार्क्स द विंटर सोल्स्टिस। सोल्स्टिस अकर व्हेन द सन इज डायरेक्टली ओवरहेड द ट्रॉपिक्स। ड्यूरिंग द एंटायर कोर्स ऑफ अ रेवोल्यूशन द सन शाइन्स ट्वाइस डायरेक्टली ओवर द इक्वेटर। दिस इज कॉल्ड इक्वेनक्स। ओके, इस कोर्स जो रेवोल्यूशन का कोर्स होता है उसके ड्यूरिंग जो सन है वो शाइन करता है 2 टाइम्स। किसके ऊपर? इक्वेटर के ऊपर, जिसको हम बोलते हैं इक्वानॉक्स। ड्यूरिंग इक्वानॉक्स द लेंथ ऑफ डे एंड नाइट इज इक्वल। और जब इक्वानॉक्स होता है उस दिन जो दिन की और रात का टाइम होता है बिल्कुल सेम होता है। उतना ही बड़ा दिन होता है उतनी बड़ी रात होती है, जब उतना ही छोटा दिन होता है और उतनी छोटी रात होती है। द इक्वानेक्सेस अकर ऑन 21 मार्च एंड 23 सितंबर। 21 मार्च और 23 सितंबर को ये होता है। एन एक्सपेक्टेशन टू द अबव केस इज द नॉर्थ पोल एंड द साउथ पोल। दिस इज बिकॉज द रेज ऑफ द सन डू नॉट फॉल स्ट्रेट इन दीज रीजन्स एंड दे रिसीव सन रेज फॉर 6 मंथ्स अल्टरनेटिवली। जो सन रेज होती हैं वो नॉर्थ और साउथ पोल पे डायरेक्टली नहीं जाती हैं, वो क्या करती हैं 6 मंथ लेती हैं अल्टरनेटिवली। 6 मंथ वो नॉर्थ पोल पे होती है और 6 मंथ के लिए साउथ पोल पे होती है। दस दीज रीजन्स हैव अ 6 मंथ ड्यूरेशन ऑफ डे एंड 6 मंथ ड्यूरेशन ऑफ नाइट। दिस ऑल्सो मीन्स दैट हाफ अ ईयर इज समर एंड द अदर हाफ इज विंटर। इसीलिए तो विंटर और समर होते हैं, 6 मंथ की विंटर होती है और 6 मंथ की समर होती है। द मोमेंट्स ऑफ द अर्थ रोटेशन एंड रेवोल्यूशन आर रिदमिक इन नेचर। इट मीन्स द दैट दे हैपन इन अ कंटिन्यूस सर्कल एंड इन द सेम ऑर्डर। जो अर्थ की मूवमेंट है रोटेशन एंड रेवोल्यूशन वो एक रिदमिक नेचर है, वो कुदरती होता है, नेचर की तरफ से ही होता है। और इसका मतलब ये है कि ये कंटिन्यू चलता रहता है सेम ऑर्डर में। ड्यू टू दिस रीज़न डे इज ऑलवेज फॉलोड बाय नाइट एंड द ऑर्डर ऑफ सीजन्स ऑल्सो रिमेन द सेम ईयर आफ्टर ईयर। जैसे कि ये मैंने आपको बताया कि ये सर्कल कंटिन्यू चलता रहता है, कभी भी जो हमारी अर्थ है ना तो वो रोटेशन करना छोड़ती है ना ही रेवोल्यूशन करना छोड़ती है। सो अगर इस साल में सेम डे है तो अगले साल भी सेम ही होगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं आते हैं। होप यू ऑल अंडरस्टैंड। दिस इज़ द एंड ऑफ योर चैप्टर 5th द मूवमेंट ऑफ द अर्थ। थैंक यू।